सभी को सबसे पहले मेरी ओर से राम राम दोस्तों। तो यार आज मैं आपके लिए लाया हूँ एक और फ़ोन की अनबॉक्सिंग, जिसका नाम है 10OD। दोस्तों फ़ोन तो लॉन्च हुए बहुत टाइम हो गया, पर आपको पता ही है मैं अनबॉक्सिंग लेट ही लाता हूँ। तो दोस्तों आज ये मेरे पास आया, तो आज मैं आपके सामने इसकी अनबॉक्सिंग लेके आया हूँ दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों, ये है 10OD का डब्बा। ये देखिए दोस्तों, उनका येलो कलर में लोगो, और ये देखिए दोस्तों नेवी ब्लू इस डब्बे का कलर जो बिल्कुल शार्प आगे से, और ये साइड से 10OD लिखा हुआ है, और साइड यहाँ पे भी। और ये देखिए दोस्तों पीछे कुछ ये देखिए इसमें लिखा हुआ है 4G मोबाइल है दोस्तों। ये देखिए प्राइस लिखी हुई है, मैन्युफैक्चरिंग 4/2018 को हुई हुई है दोस्तों। ये देखिए सभी कुछ लिखा हुआ है दोस्तों। और ये देखिए दोस्तों ये पीछे इसकी कुछ डिटेल्स मेंशन की हुई हैं कंपनी ने, कि कब बना था, कितने प्राइस का। ये देखिए दोस्तों 6,999.00 का ये देखिए दोस्तों प्राइस है इंडिया में। और ये देखिए दोस्तों, और पीछे देखिए दोस्तों ये लिखा हुआ है ब्लैक रंग 2GB। इसके दोस्तों दो वेरिएंट आते हैं, एक तो 32GB प्लस 3GB, और एक ये दोस्तों जिसका जो है 2GB प्लस 16GB। तो मेरे पास 2GB प्लस 16GB वाला वेरिएंट है दोस्तों। अगर मैं इसको ये देखिए दोस्तों अगर खोलता हूँ आपके सामने, तो ये देखिए दोस्तों ये डब्बा, और अगर हम इसको निकालेंगे दोस्तों तो कहाँ का, हाँ ये देखिए दोस्तों ये रहा मोबाइल। तो दोस्तों अगर इसको हम साइड में रखते हैं, ये देखिए दोस्तों ये नीचे देखिए क्विक स्टार्ट गाइड दी हुई है इसकी दोस्तों, ये देखिए। और ये देखिए दोस्तों सिम इजेक्टेड टूल दोस्तों। और अगर हम इसमें देखें तो डब्बे में कुछ भी नहीं है। और ये देखिए दोस्तों अगर हम कुछ अलग ही डब्बा दिया हुआ है। और ये देखिए दोस्तों चार्जर, और ये दिखा सकूँ तो USB केबल दोस्तों, टाइप C नहीं है, पर जो ट्रेडिशनल आती है वही है दोस्तों इसमें। और अगर मैं आपको एक चार्जर दिखाऊं, तो ये देखिए दोस्तों ये एक फास्ट चार्जर नहीं है। ये देखिए 5 mAh का ये देखिए दोस्तों रेटिंग होगी इस पर 8। ये देखिए दोस्तों सिंपल इसका ये चार्जर दोस्तों। ये दोस्तों ये देखिए ये हो गया इसका चार्जर, ये USB केबल और सिम इजेक्टर टूल। और ये देखिए दोस्तों मेन मोबाइल, ये देखिए दोस्तों ये कुछ ऐसा है। और ये देखिए पीछे से कुछ ऐसा है। नीचे अगर मैं आपको ओवरव्यू दूँ, तो ये देखिए दोस्तों नीचे फिंगरप्रिंट सेंसर दिया हुआ है, ऊपर है इसमें 13 मेगापिक्सल का कैमरा दोस्तों, और आगे की ओर ये है 5 मेगापिक्सल का कैमरा। और ये देखिए दोस्तों यहाँ पे वॉल्यूम रोकर बटन, ये ऑन ऑफ दोस्तों। और ये देखिए दोस्तों ये LED फ्लैश 13 मेगापिक्सल कैमरा, और ये फिंगरप्रिंट। और ये देखिए दोस्तों उनका लोगो पीछे की ओर इसमें स्टिकर दिए हुए हैं। और बस दोस्तों यही था। और नीचे की ओर देखिए माइक्रोफोन और चार्जिंग स्लॉट। और ये देखिए 3.5 mm का ऑडियो जैक, आपको लीड इस फ़ोन के अंदर मिलती नहीं। ये देखिए दोस्तों ये है सारे का सारा मोबाइल, जिसमें आपको डब्बे के अंदर मिलता है दोस्तों। सॉरी, ये देखिए दोस्तों चार्जर, USB केबल, सिम इजेक्टर टूल, और क्विक स्टार्ट गाइड। और दोस्तों यही था दोस्तों इस डब्बे के अंदर। और दोस्तों इसकी प्राइस है सिर्फ 4,999 रुपये। लॉन्च तो ये 6,000 में था, पर दोस्तों 5,000 रुपये में आपको फ़ोन मिल जाएगा। अगर दोस्तों अगर मैं आपको बता सकूँ तो इस प्राइस रेंज के अंदर सबसे बढ़िया और बजट फ़ोन आपके लिए हो सकता है 10OD। तो थैंक यू दोस्तों, आपने इस वीडियो को देखा, लाइक किया। और प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और देखिए दोस्तों, थैंक यू, वंदे मातरम, जय